बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम बना रहे हैं बारीक सिवैयों का ज़र्दा। उसके लिए हमने लिया है 1 प्याली देसी घी। उसके अंदर हमने बारीक सिवैयों का एक पूरा पैकेट जो है वो गरम घी के अंदर, जैसे वो गरम हुआ हमने उसके अंदर इसको डाल दिया। चाहें तो आप सब्ज़ इलायची डाल सकते हैं, मेरे बच्चों को पसंद नहीं इसलिए मैंने नहीं डाली। अब इसके अंदर अच्छे से हम इन सिवैयों की करेंगे भुनाई। आँच को मीडियम रख लीजिएगा, बहुत तेज़ आंच पर ये फ़ौरन से डार्क ब्राउन हो जाती हैं। अब इसमें जाएगा 1 गिलास पानी, इसको थोड़ा सा मिक्स कर देंगे ताकि पानी इक्वली पूरे पैन में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। और इसके बाद इसको ढक देंगे हम थोड़ी देर के लिए और इसको छोड़ देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा 3 से 4 मिनट आप इसको छोड़ दीजिए, उतनी देर में आपकी सिवैयाँ गल जाएंगी। और 3-4 मिनट गुज़रने के बाद मैंने इसको खोल कर देखा, सिवैयाँ अच्छे से हमारी गल चुकी हैं, पानी भी तकरीबन ड्राई हो चुका है, बहुत थोड़ा सा बाकी है। अब इसके अंदर चली जाएगी फ्रेश क्रीम। आप क्रीम पैकेट वाली भी ले सकते हैं। ये 2 चम्मच क्रीम डाली है मैंने। चाहें तो आप इस अपने घर में जो आपके दूध से आप निकालते हैं क्रीम, या मलाई आप जिसको कहते हैं, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। और इसको अच्छे से डाल दीजिए इसके अंदर और मिक्स कर दीजिए। जैसे ही क्रीम का कच्चापन जो है वो पक जाए, ख़त्म हो जाए इसका कच्चापन, अब इसके अंदर आप डाल देंगे चीनी आप हस्बे ज़ायक़ा डालिए। मैंने तकरीबन इसके अंदर आधी प्याली चीनी डाली थी। जैसे ही ये क्रीम पक जाए, अगर आप पहले डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा पानी छोड़ देगी क्रीम और चीनी मिक्स होकर, पानी छोड़ देंगे बहुत ज़्यादा, और फिर उसको ड्राई करते करते आपकी सिवैयाँ जो हैं उनका ज़र्दा बनने की बजाय उनका भरता बन जाएगा। और अब इसके अंदर जैसे ही आप देखिएगा इसकी मलाई वग़ैरह जो है वो ख़त्म होगी, या इसकी क्रीम जो है वो ख़त्म होगी, मुकम्मल तौर पर पक जाएगी। अब हम इसके अंदर डाल देंगे चीनी। तो देखिए इतना ज़बरदस्त सा इसका कलर है, प्यारा सा ये हमारा सिवैयों का ज़र्दा रेडी हो गया है। आप हस्बे ज़ायक़ा चीनी डालें, ब्राउन शुगर डालिए, आपकी मर्ज़ी है। मैंने इसके अंदर तकरीबन आधी प्याली चीनी डाली थी, और बहुत ज़्यादा तेज़ मीठा पसंद नहीं हमें, इसलिए बस नॉर्मल चीनी डाल के आप इसको पका लीजिए, दीजिए, रेडी है।